Hi, good evening. My name is Nisha. I am a soft skills trainer. I hope you all are doing great, guys. This is my first live today and I am so excited to tell that I have a very fantastic, beautiful and talented guest with me today. And we both will be talking about soft skills and it's important in our career. So first of all, if there is anyone, I would like to see if you are able to hear me, if you are able to see me. If yes, then please tell me in comment section. Okay, I can see that. Okay, hello Midha, hello Vinash, am I audible? Then please tell me in comment section. Just give me a hi or hello so that okay. Hi Jiten, am I audible and visible well? Hi Aditya, hello Neeraj, hello Resh. Okay, thank you Jiten for confirming. Alright, so guys, hello Dhruv, hello Raghuveer, hi Gursimran, I'm so glad to see you all guys here. Hi, thank you. Alright, so before I invite my guest, I would like to give you a little intro about today's session. The session is importance of soft skills in our career. So any kind of job you choose, you need to have two kind of skills, right? So first of all, we will understand that what is a skill. We all are born with some talent, right? Like if somebody is born with a beautiful voice, then that person has a talent of a beautiful or melodious voice. But when that person get trained on that voice and become a singer, so that voice become his skill, right? So there are two kind of skill. One is soft skills and another is hard skills or technical skills. To get any kind of job and to sustain in that job, to get promotion in that job, to do well in your career, it is very important that you have a balance of soft skills and hard skills or technical skills. So I have been training for almost 10 years and I have trained almost 10,000 students in the span of 10 years of my life. And guys, it has been a wonderful experience for me, and I am so happy to announce that I have realized that when I joined this career in 2010, then very few people were aware about this soft skills. But now after 10 years I see that many people are joining and they are making our youth aware. So this is why I am here with project which is kind of Jago Youth Jago. And in this session I have, as I told, a beautiful celebrity with me, and you must know her with the name Dr. Tarika from CID. Guys, Shraddha Musale, she's an Indian model and actress, and we all know her because of her role in CID. CID has been very popular show. We've been watching it for years and years, and she has gained immense popularity with this show, and she has done many shows after this and along with this as well. And she began her journey with as Miss India contest, and she has come up with a platform where she'd be training in soft skills as well with the name Future Tayari. So she'd be joining us very soon, guys. So I would request you, if you haven't subscribed her or follow her yet, you can follow her on Future Tayari, and she will be telling about the courses that she has launched. And let me see if I can okay, let me just see if she's there. Okay, she is here. Guys, welcome her.
I'm so excited because this is my first live, and I'm so happy to announce that I am going live with. Oh, here she is. Hi, Shraddha, how are you? Hi, Disha. How are you? I'm good, and you can see I'm so happy and delighted that you are here, Thank and you, thank you you. are as beautiful as you look in the Thank TV. You are. you. Thank you. Okay. I heard it was such a warm welcome from your side. Thank you, thank Thank you. you for this beautiful, yeah. I think I'm sitting in the dark. Can you all see me? Yeah. Yeah, I have the curtains on. That's why. You know what? It's raining in Bombay. And Oh, and we're just wondering if अक्टूबर का महीना है फिर भी इतनी बारिश हो रही है. एंड एनीवे it's cool here. It's cool here. Yeah. So, Shraddha, to begin with, first of all, welcome. Welcome to Soft Skills Rock. And as I told all the people who have joined, that you have come up with the idea of future tiyari, so that we can Yes. make aware about soft skills and it's important in any kind of career that we choose. So first of all, I would request you to tell a little about yourself, about your journey. How did you join this industry? How did you feel? What was your experience? And then we can move to future tiyari. Yes. So, first of all, thank you so much for inviting me, and you've been It's doing a my great job, pleasure. I should say that. Thank you so So much. मेरी जर्नी रही है. अगर आपको मैं अपनी जर्नी के बारे में बताऊं, सो इट्स बीन आई स्टार्टेड माय करियर विद फेमिना मिस इंडिया कॉन्टेस्ट, देन मॉडलिंग, फिर एक्टिंग, और एक्टिंग के बाद वेब शोज, और अभी ये फ्यूचर तैयारी. सो टू टेल ओके यू अबाउट, सो द आइडिया अबाउट फ्यूचर तैयारी, इट केम फ्रॉम माई ओन एक्सपीरियंसेस. आपको हिंदी इंग्लिश कुछ भी चलेगा ना, हमारे सारे फ्रेंड्स कोई भी लैंग्वेज चलेगा ना यस उनको. हाँ डेफिनेटली वी कैन टॉक इन हिंदी एज वेल. यस ठीक है. सो आइडिया केम फ्रॉम माई ओन एक्सपीरियंस. आई कम फ्रॉम नॉट वेरी बिग टाउन. मैं बहुत छोटी थी जब मैं बॉम्बे आई, मैंने मिस इंडिया कॉन्टेस्ट में पार्ट लिया, और तब भी यू नो व्हाट आई रियलाइज दिस, जब तुम छोटे शहर से आते हो और जब बड़े शहर जिसके पास ज्यादा एक्सपोजर होता है, ज्यादा नॉलेज होता है, प्रोफेशनल्स होते हैं, अगर उनके साथ आप सडनली आ जाते हो, देन यू फील लिटिल स्मॉल. ऐसे मुझे लगता था कि आई एम नॉट गुड इनाफ, एंड यू योर कॉन्फिडेंस रियली गेट डगमगा जाता है, राइट जो पहले से भी अगर कुछ लोग जो बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस उसमें ना हो, और वो लोग उन लोगों के साथ ऐसा हो सकता है, तो ये मेरे साथ राइट हुआ था. एंड फिर धीरे धीरे ये मेरा नेचर था. एंड आई रियलाइज देर आर सम पीपल लाइक मी, मेनी इनफैक्ट. एंड फिर उसके बाद वॉट आई हैड अ गुड एक्सपीरियंस, आई हैड गुड एक्सपीरियंस, आई मेट, आई सॉ अदर गर्ल्स द वे दे कंडक्टेड देमसेल्व्स. फिर उसके बाद एक्टिंग हुई, एक्टिंग में भी धीरे धीरे हम सीखे. एक्टिंग इज ऑफ कोर्स, मॉडलिंग वॉज लिटिल डिफिकल्ट आई वुड से. मॉडलिंग में क्या होता है, सारी लड़कियां होती है, ग्रुपिज्म होते हैं, एंड देन पीपल कम फ्रॉम राइट आर्मी बैकग्राउंड और देयर प्रोफेशनल मॉडल्स. मैं बहुत छोटी थी, बहुत नई थी, तो ये सारी चीजें हुई. और फिर पर आई द सीरियल वॉज डेफिनेटली वेरी इंटरेस्टिंग. शायद कुछ लोगों ने देखा होगा, कुछ लोगों ने नहीं देखा होगा, पर बड़ा मजा आता है एक्टिंग करने में. एक्टिंग इंडस्ट्री, आई लव शूटिंग वीडियो, टीवी शोज, वेब शोज, फिल्म, कुछ भी. और फ्यूचर तैयारी इज रीसेंट, एंड देन आई रियलाइज दैट आई मैं से काफी लोगों से मिली कॉलेजेस में मैं जाती थी, तो जब मैं उनको मिलती थी, उनको देखती थी ना, तो मुझे ऐसे थोड़ा अपना पास दिखाई देता था उनको देख के, कि कैसे उनको भी राइट सपने हैं उनकी आंखों में, लेकिन थोड़े लॉस्ट हैं, थोड़े डायरेक्शन की कमी है, थोड़े कॉन्फिडेंस की कमी है. दे हैव द पोटेंशियल, दे वॉन्ट टू डू इट. एंड देन आई थॉट दैट मैं जब इतने सालों से सीखी हूं, सो आई शुड गिव वट आई हैव लर्न ओवर पास्ट फ्यू राइट ईयर्स, राइट एंड दिस इज द आइडिया बिहाइंड फ्यूचर तैयारी. तो ये मैंने भी एक्सपीरियंस किया है, मेरे जो पार्टनर है उन्होंने भी ये चीज एक्सपीरियंस की है, तो
फ्यूचर तैयारी वॉज दैट. फ्यूचर तैयारी इज अबाउट वॉट वी रियलाइज इट. हम जो स्कूल और कॉलेज में एकेडमिक और टेक्निकल स्किल्स तो सीख लेते हैं स्कूल और कॉलेज में, लेकिन उसके अलावा ऐसी बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमारे अच्छे करियर के लिए, अच्छी लाइफ के लिए, करियर के लिए इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन वो कोई सिखाता नहीं है. सो विच इज योर, इट कैन बी सो मेनी. इट कैन बी योर कॉन्फिडेंस, योर सेल्फ एस्टीम, योर ग्रूमिंग, योर एटिकेट, योर कम्युनिकेशन, नेटवर्किंग, अदर स्किल्स. हाउ डू यू, इट्स नॉट अबाउट सेलिंग योर सेल्फ, बट हाउ डू यू प्रोजेक्ट योर सेल्फ. तो ये सारी चीजें हमें कौन सिखाएगा? पेरेंट्स पेरेंट्स भी नहीं सिखा पाते क्योंकि उनके पास भी वैसा एक्सपोजर नहीं होता. बट आई थिंक दिस इज, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट स्किल्स एंड वन शुड नो अबाउट देम एट द राइट टाइम. So even Shraddha, like as I told that in my experience of last 10 years, I should also speak in Hindi, कि 10 साल के करियर में, as I told कि मैंने अपना करियर स्टार्ट किया NIT फाउंडेशन से, वहां पर बहुत सारे जो अंडर प्रिविलेज यूथ थे जिनको हम ट्रेन करते थे सॉफ्ट स्किल्स में, IT स्किल्स में, उनके लिए ये सब चीजें इतनी नई थी, बिकॉज हमारे कंट्री में अभी भी मार्क्स के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस किया जाता है. बच्चे को बार बार पढ़ने के लिए कहा जाता है कि उन्हें मार्क्स अपने अच्छे लाने हैं सो दैट वो फर्स्ट आए, क्योंकि पेरेंट्स को अभी भी ऐसा लगता है कि जो बच्चा फर्स्ट आएगा या जो बच्चा 80+ मार्क्स लेकर आएगा वही लाइफ में अच्छा कर सकता है. बट ऐसा नहीं है. और ये बात मैंने रियलाइज करी जब मैंने कृष्णा इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी ज्वाइन किया. वहां पे मैंने बीटेक के स्टूडेंट्स को पढ़ाया, जिसमें मैंने रियलाइज किया कि बच्चे ऑल ओवर इंडिया से आ रहे हैं. और बहुत बार मैंने ये महसूस किया कि क्लास में, जैसे आपने अभी ग्रुपिज्म के बारे में बात की इंडस्ट्री में, वहां पर भी क्लास में भी मैंने देखा कि एक तरफ एक ग्रुप बैठा हुआ है, एक तरफ एक ग्रुप बैठा हुआ है और एक तरफ एक ग्रुप बैठा हुआ है. एंड मैंने से कि आप लोग मिंगल क्यों नहीं होते हैं, आपस में बात क्यों नहीं करते हैं, तो बहुत दुख होता है कि कुछ बच्चे खड़े होकर एक्सप्रेस अपने आप को बोलते हैं कि मैम बिकॉज आई एम फ्रॉम यूपी बोर्ड, तो मैं इसलिए इंग्लिश में कंफर्टेबल नहीं हूँ, इसलिए मैं थोड़ा सा उन बच्चों से कंफर्टेबल फील नहीं कर रहा हूँ उनसे बात करने के अच्छा लिए. हाँ और ये प्रॉब्लम प्रॉब्लम बहुत बड़ी बन जाती है जब वो सेकेंड ईयर से, थर्ड ईयर से, फाइनल ईयर तक इसी चीज को अपने मन में रखे रखते हैं. और अगर वो सॉफ्ट स्किल्स नहीं सीखते हैं तो वो फिर कॉन्फिडेंस लो की प्रॉब्लम उनके साथ बनी रहती है, जो उनके प्लेसमेंट में भी दिखती है या फिर आगे की लाइफ में भी दिखती है. एंड दैट्स द रीजन आई केम विद द सॉफ्ट स्किल्स रॉक आइडिया. जब मैंने कृष्णा इंजीनियरिंग कॉलेज की जॉब छोड़ी वहां से, तो आई डिसाइडेड कि बच्चों तक पहुंचने के लिए आई थिंक यूट्यूब बहुत अच्छा एक मीडियम है. वहां से आप हिंदी में, इंग्लिश में अपनी वीडियोस को अपलोड कर सकते हैं. नॉट इवन इन इंडिया बल्कि बाहर के भी बच्चे जो हैं वो देखते हैं कि कैसे इंटरव्यू में आपको परफॉर्म करना है, कैसे ग्रुप डिस्कशन में आपको परफॉर्म करना है, कैसे बोलना है, कैसे प्रैक्टिस करनी है. सो मुझे बहुत अच्छा लगा जब मुझे आपके बारे में पता चला कि आप भी इसी फील्ड में हमारे यूथ को कॉन्फिडेंस देने के लिए आ गए हैं और फ्यूचर तैयारी के सही साथ में. बहुत सारे कोर्सेज जिसके बारे में आप मुझे बता रहे थे. मैं चाहती हूँ कि आप सभी स्टूडेंट्स को उसके बारे में बताइए कि क्या क्या कोर्सेज हैं, वो कैसे सीख सकते हैं, किस तरह से उनकी हेल्प हो सकती है. जरूर. आपको बता रहे थे ना कॉन्फिडेंस के बारे में बात, तो मैं एक चीज बताना चाहूंगी. सबसे इम्पोर्टेंट पता है हम हर इंसान के लिए, आई थिंक सेल्फ एस्टीम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सेल्फ एस्टीम मतलब हाउ मच डू वी वैल्यू आवर सेल्फ. हमारी नजरों में हमारी वैल्यू क्या है? क्योंकि आइडियली जैसे वो यूपी का, यूपी बोर्ड से वो बच्चा था, वो अलग बैठा था, तो जरूरी नहीं है कि बाकी लोग उसे नहीं लेंगे अपने ग्रुप में. पर उसी को ऐसा लग रहा था कि क्योंकि मैं यूपी बोर्ड की हूँ, मैं शायद उनसे मिक्स बिल्कुल नहीं हो पाऊंगा बिल्कुल या वो मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे. तो बिल्कुल ये तो चलो, इस जहां से हम आए हैं, हमारे पेरेंट्स, हमारे फाइनेंशियल बैकग्राउंड, हमारा अपीयरेंस, इस चीज का तो कुछ कर नहीं सकते. लेकिन हम अपना सेल्फ टीम पे तो हम काम कर ही सकते भाई. अपने आप से प्यार करना, अपने आप को वैल्यू करना, और कोई प्यार करे ना करे इतना तो हम खुद के लिए कर ही सकते हैं और हमें करना ही चाहिए. एब्सोल्युटली तो जो पहला एब्सोल्युटली कोर्स है ना, जिस उसका नाम है हाउ टू डेवलप सेल्फ एस्टीम, तो वो कोर्स सही में मेरे दिल के बहुत करीब है क्योंकि वो मैंने खुद ने बनाया है और बहुत मेहनत करके महीनों तक, मतलब. और उस कोर्स में मैंने पूरे अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस, क्या क्या इंसिडेंट्स हुए हैं मेरी लाइफ में पहले, और वो काफी कुछ डाला है उससे क्या क्या मैं सीखी हूँ. तो और ऊपर से
कैसा होता है कि हमें पता नहीं होता, जैसे सपोज आई एम अ पर्सन विथ वेरी लो सेल्फ कॉन्फिडेंस एंड एब्सोल्युटली लो सेल्फ एस्टीम, पर उसका कारण ढूंढना बहुत जरूरी है कि भाई मैं ऐसी हूँ, इसके पीछे क्या कारण है। तो उस कोर्स में हमने बहुत सारे स्ट्रक्चर्स डिस्कस किए हैं, जैसे अलग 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 स्ट्रक्चर्स होते हैं, आपका अपब्रिंगिंग होता है, हम कहाँ से आए हैं, पेरेंट्स, हमारे रिलेटिव्स, हम कहाँ रहते थे, वो मैटर कर सकता है। फिर कोई जनरली पीपल हु आर वेरी एफ्लुएंट, तो उनके पास उतना कॉन्फिडेंस होता है, दे हैव लॉट ऑफ मनी, बट पीपल हु डोंट, एवरीबडी दे डोंट हैव दैट, तो दैट अफेक्ट्स योर कॉन्फिडेंस। फिर लुक्स, मतलब किसी को लगता है कि नहीं मैं दिखने में नहीं अच्छा हूं, मैं मोटी हूं, मैं काली हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, तो ये अपियरेंस भी बहुत मैटर करता है। फिर किसी किसी को, जैसे जो लोगों के पास बहुत अच्छा नॉलेज होता है, जो बहुत अच्छा, उनको हर चीज का ज्ञान होता है, वो कोई भी चीज के बारे में बात कर सकते हैं, तो उनका देखना हमेशा कॉन्फिडेंस थोड़ा अच्छा होता है। तो ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर्स होते हैं जो मैटर करते हैं, तो हमने वो सारे स्ट्रक्चर्स कवर किए हैं कि ये अगर प्रॉब्लम है तो आप जानिए उसको, आप कैसे टैकल कर सकते हैं। हम पास्ट को चेंज नहीं कर सकते, जो हो गया सो हो गया, लेकिन हाउ कैन आई ओवरकम दैट, हाउ कैन आई लर्न फ्रॉम दोज थिंग्स, और उसको अभी मैं कैसे सुधार सकती हूँ, वो है। फिर देन देर इज समथिंग व्हाट इज लॉज, सी इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे फिजिक्स में लॉज होते हैं, जो हम माने या ना माने वो फिजिक्स के लॉज तो होते ही है, वैसे ही लाइफ के कुछ लॉज हैं, और वो लॉज जानना बहुत जरूरी है। जैसे कि हम सबको पता है लॉ ऑफ अट्रैक्शन, तो हमें पता ही है, हम सबने सीक्रेट बुक पढ़ी डेफिनेटली है। डेफिनेटली वैसे ही बहुत सारे अलग अलग लॉ, जैसे लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, जो मुझे भी अभी भी पता चला है, एंड देन वेन यू ऑब्जर्व पीपल कि कैसे हमें कितनी बार हम सबके तरह लाइट ऑन करोगे, बहुत अंधेरा है यहाँ पे, वो श्रद्धा, वाली आई लाइट गेस शायद। हाँ थोड़ा सा ना उधर इंटरनेट का भी कुछ इश्यू लग रहा है आपकी तरफ, थोड़ा पिक्चर आपकी ब्लर हो रही है। अच्छा, ब्लर हो रही है क्या? हाँ, सो वाईफाई मैं थोड़ा सा, आई थिंक वाईफाई के पास आपको जाना चाहिए शायद, थोड़ा सा मुझे लग किसके रहा पास जाना चाहिए? है इंटरनेट का मुझे प्रॉब्लम लग रहा है कुछ आपकी तरफ से ना, पिक्चर थोड़ा इंटरनेट का अभी तो है ना, ब्लर होना हाँ शुरू हो आई गई थिंक है। नेटवर्क कहाँ बेटर आएगा दीपक, है ना, क्योंकि मैं चेंज कर रही हूँ जगह। आप आपको मुझे मेरा, बताइए आपको मैं कहाँ क्लियर नेट, दिख रही हूँ ना? मुझे तो हाँ, आप आपको मैं क्लियर आ क्लियर रहे दिख हैं। रही हूँ ना? हाँ हाँ हाँ, हाँ तो आपकी तरफ से थोड़ा क्योंकि सा आप ब्लर होना जैसे शुरू हो गया है। अभी अभी मुझे बताइएगा आ रहा है ब्लर के क्या, नहीं, अभी ये भी ब्लर विंडोज है। राइट अभी भी ब्लर आ रहा है? ओ आई वंडर कैसे। राइट मे बी बिकॉज ऑफ द एक रेन काम इट करती इज हूँ हैपनिंग। निशा, सुनिए ना, मैं एक काम करती हूँ, मैं वाईफाई हटाती हूँ और ओके, मैं राइट फोन के उस पे आती हूँ, ठीक है? तो अगर कट जाए तो आप मुझे राइट, वापस ले लीजिएगा, ठीक है? हाँ ओके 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 ओके। नहीं, वाईफाई नहीं है अभी, बताइएगा। हाँ मैंने आज, ओके, सो आई गेस बिकॉज इट इज रेनिंग इन मुंबई, सो दैट्स वाई अ लिटिल टेक्निकल इश्यू इन इंटरनेट एट श्रद्धा साइड, बट इट्स ओके गाइज। बाय द टाइम आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू राइट योर क्वेश्चंस इन द कॉमेंट सेक्शन, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन, इफ यू हैव एनी क्वेरी अबाउट फ्यूचर तैयारी, अबाउट हाउ टू ग्रूम योर सेल्फ, अबाउट हाउ टू बी कॉन्फिडेंट, सो यू कैन राइट डाउन इन द कॉमेंट सेक्शन। बाय द टाइम श्रद्धा इज, इट्स बेटर श्रद्धा नाउ, यू आर लिटिल क्लियर, बेटर या अगेन अ लिटिल, या अ लिटिल बेटर, अ लिटिल बेटर। आई गेस बिकॉज ऑफ द रेन, यू नो इट इज हैपनिंग। स्ट्रेंज, यहाँ पे तो बरसात होती ही रहती है। यस, ऑल बेटर राइट, है? सो चलो आई या यस, जितेंद्र इज टेलिंग दैट इट इज बेटर नाउ, या डार्क, ठीक है। तो यस, मैं कह रही ओके थी या कि तो मैं कह रही थी आपने कहाँ तक आपको सुनाई दिया था, स्ट्रक्चर्स के बारे में हमारी बात हो गई थी, राइट? हम लॉस के बारे में बात कर रहे थे राइट राइट ना, राइट, सो जैसे यू वर लॉ ऑफ टेलिंग अबाउट अट्रैक्शन, लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। निशा, तो कैसा है ये मैं भी सीखी हूँ कि जब भी हमें कुछ काम करना होता है, हमारे दिमाग में होता है भाई ये मुझे करना है, ये मुझे सीखना है, मुझे अचीव करना है, सो वॉट इफ अकॉर्डिंग टू द लॉ राइट हमको ना हमारी सारी की सारी एनर्जी सिर्फ एक काम पे लगानी चाहिए,
हम मैक्सिमम टाइम गलती करते हैं कि हम मल्टीटास्किंग करने जाते हैं. मैं भी ऐसा करती थी कि नहीं ये कभी कभी, और मल्टीटास्किंग एंड आई हैव टू रीड दिस, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे हम अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो या हम आई हैव टू रीड दिस बुक, मुझे काम करना है, मुझे अपने लिए करना है. बट इतना हमें याद रखना है कि हमारी एनर्जीज है ना लिमिटेड होती है. जैसे कि एक बॉटल में एक लिमिटेड बॉटल होता है, उतनी एनर्जी होती है. फिर आप वो पानी कहाँ कहाँ किसको देते हो तो वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है पानी. सो बेसिकली अगर जो चीज आपको करनी है आप सारी एनर्जी सिर्फ उसी पे लगाइए तो वो चीज हो जाएगी और थोड़ी जल्दी होगी. मल्टीटास्किंग डजंट वर्क. सो दिस इज द टर्म दैट वी ऑल यूज एंड वी ऑल फॉलो एज वेल, बट इट्स अ लर्निंग. देन फिर होता है लॉ ऑफ रेजिस्टेंस. क्या होता है कि हम सब एक अपनी कंफर्ट जोन में रहते हैं. सो हमें कुछ भी अनकंफर्टेबल करना हो तो हमें जनरली नॉट कम. जैसे कोई नए लोगों से मिलना अगर कोई इंट्रोवर्ट है तो, या कोई नई चीज ट्राई करना, हमने जो किया है हमेशा हमें वही करना अच्छा लगता है. सो दिस इज लॉ ऑफ रेजिस्टेंस. वी गिव दिस एग्जाम्पल, जैसे हम जिम जाते हैं तो जिम में जब वजन उठाते हैं तो हमारे मसल्स टूटते हैं, राइट? जब मसल श्रद्धा टूटते हैं, श्रद्धा अगेन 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 योर पिक्चर इज ब्लर्ड. आई थिंक यू कैन ज्वाइन विद योर फोन नेटवर्क. आई एम ऑल्सो यूजिंग माई फोन नेटवर्क बिकॉज यू नेवर ट्रस्ट द वाईफाई. नहीं, निशा अभी फिलहाल मैं फोन, पहले मैं फोन नेटवर्क पे ही थी पर अभी मैं वाईफाई में ओके आई. ओके बट अगेन अगेन वीडियो बिकॉज पीपल आर कॉमेंटिंग एंड दे आर ऑल्सो टेलिंग येस शी इज तारिका फ्रॉम सी आई डी. पीपल आर आस्किंग दैट इज शी तारिका फ्रॉम सी आई डी. येस शी इज तारिका फ्रॉम सी आई डी. वी हैव अ ब्यूटिफुल गेस्ट विद अस श्रद्धा मुसाले एंड बिकॉज ऑफ सम इंटरनेट इश्यू आई गेस पिक्चर इज लिटिल ब्लर्ड. वी आर हैविंग अ वंडरफुल सेशन गाइज सो प्लीज बी अ लिटिल पेशेंट. स्टिक देयर पिक्चर विल अभी बी बताइए क्लियर वंस निशा, अगेन. अभी बताइए, अ इज दिस लिटिल बेटर? बेटर बट नॉट या अ लिटिल बेटर. यस अच्छा, ओके. आई गेस बिकॉज पीपल कैन हियर यू सो मे बी यू कैन कंटिन्यू टेलिंग अबाउट द अभी कोर्स. भी लेकिन आ तो मैं ब्लर ही रही हूँ ना. हाँ, यू आर नॉट विजिबल वेरी क्लियर. आई मीन जिस तरह से शुरू में आप दिख रहे थे क्लियर एकदम, अभी क्लियर इतना नहीं देख पा रहे हैं. अभी आप हाय काम शैली, करते हैं, वेलकम. या यू वांट टू ऐड मी अगेन? यस लेट मी सी इफ आई कैन डू दैट. ठीक है, मैं निकलती हूँ. हाँ, हाँ. ओके गाइस सो जस्ट बी पेशेंट. आई एम गोइंग टू ऐड हर अगेन बिकॉज सम टेक्निकल इश्यू और मे बी इंटरनेट प्रॉब्लम. आई एम नॉट एबल टू सी. बाय द टाइम गाइज यू कैन राइट डाउन इन द कॉमेंट सेक्शन अबाउट एनी क्वेश्चन यू हैव फ्रॉम तारिका फ्रॉम सी आई डी श्रद्धा मुसाले. वी हैव अ ब्यूटिफुल गेस्ट विद अस एंड ओके सो हेयर शी इज ये रिक्वेस्ट मैंने वंस भेजी थी आपको. अगेन. हाँ, अभी ब्लर है कि राइट. सही है? मैं हाँ अभी भी हल्का हल्का सा ब्लर है. क्या करूँ ये इंटरनेट का? ओह गॉड, दैट्स सच अ बैड लक कि जियो वालों को पकड़ के. हाँ, इट्स अरे ओके क्या इट्स ओके यार. हाँ, इट्स ओके. ओके समटाइम्स सो यू कैन कंटिन्यू श्रद्धा. पीपल नो हाउ ब्यूटिफुल यू आर. दे वुड लव टू हियर यू योर वॉइस एंड देन दे कैन हियर यू वेरी मैं वेल. आप पता है पीपल से ये ग्लोरी, इमेजिन दैट यू कांट सी मी. ठीक या है, आई मे विश, आई विश. बी यू कैन आस्क इफ समबडी एल्स इज देयर नो अलोंग हाँ विद यू इन द रूम. यू कैन कनेक्ट योर फोन विद दी नेटवर्क ऑफ दैट पर्सनल फोन मे बी. ऑलराइट गाइस सो बाय द टाइम वी आर मेकिंग द पिक्चर क्लियर यू कैन राइट डाउन योर कॉमेंट्स. यू कैन राइट डाउन योर क्वेश्चंस. वी हैव श्रद्धा डॉक्टर तारिका फ्रॉम सी आई डी जिनको हम इतने सालों से देखते आ रहे हैं एंड टूडे वी आर रियली लकी टू हैव हर हेयर इन आवर सेशन ऑन इंस्टाग्राम लाइव. एंड आई सी दैट मेनी पीपल हैव ज्वाइन एंड
Yes, we are. Jitendra, we are going to carry on. Thank you so much for your patience, guys, for being here. Shraddha, all are saying that Yes, they can hear you. So तो you इसे हम कर can सकते हैं. maybe continue. हाँ Yeah. हाँ सो व्हाट आई वाज सेइंग, सो एक लॉ ऑफ रेजिस्टेंस के बारे में है, लॉ ऑफ कंसंट्रेशन हो गया, दैट्स हाउ वी आर, एंड देन लॉ ऑफ इमोशंस. यू नो व्हाट वी रियलाइज, कि जो भी चीज हम सही इमोशन से सोचते हैं ना, वो चीजें हो जाती है, वो चीजें हमें मिल राइट जाती है. राइट कहते राइट हैं कि हमेशा अगर हम लोअर इमोशंस यूज करें, जैसे स्ट्रेस, जेलसी, टेंशन, तो वो चीजें नहीं मिलती. सो ऑलवेज इसलिए कहते हैं ना, बी ग्रेटफुल अबाउट वॉट एवर यू हैव इन लाइफ, उसे और जो भी है प्लीज बी थैंकफुल. सो वो जब इमोशन में रहते हैं, और ये सारी चीजें बहुत, सो दिस इज एक्चुअली अ लॉ, लॉ ऑफ इमोशन. और सो व्हेन राइट आई मेडिटेट एंड डू थिंग्स, वहां पे भी बताते हैं कि आप सही इमोशन में लाइफ में रहिए, तो भले अभी वो चीजें नहीं मिल रही हैं आपको, लेकिन अगर आप उस माइंडसेट में रहेंगे तो वो जरूर मिलेंगे. इट्स लाइक बीइंग इन दैट फ्रीक्वेंसी. सो वी कवर राइट राइट दैट, देन वी कवर इन द कोर्स हाउ यू इम्पोर्टेंट इट गेटिंग इज. क्लियरर? आई एम गेटिंग क्लियर. या इट्स टाइम टू सेलिब्रेट. यस मैं स्क्रीन पर हाथ ही नहीं लगा रही, आपको पता है यस, कि हाँ. नाउ पीपल कैन सी यू बिकॉज पीपल यू नो दे वर लिसनिंग टू यू एंड दे वर लाइक ओ इज शी डॉक्टर तारिका फ्रॉम सीआईडी, दे वर कमेंटिंग. एंड यू नो व्हाट, आई अंडरस्टैंड, जब जब है ना कोई ब्लर ऐसा आता है ना इमेज से, तो मजा नहीं आता है. मतलब सिर्फ आवाज सुनाई देती है, डजंट मीन, लेकिन तब भी राइट जस्ट राइट हेल्पलेस, यू कांट लाइक व्हाट टू डू, यू शुड बी इन वाईफाई एंड यू नो आई एम राइट नियर द थिंग, द डोंगल, बट इट्स ओके. सो कमिंग ओके बैक, ओके श्रद्धा, बिफोर वी मूव फर्दर, यस बिकॉज वी ऑल आर योर ह्यूज फैन, सो आई वुड लाइक टू आस्क यू, लाइक अपने सीआईडी, जब आप सीआईडी में काम कर रहे थे, तो उस समय का कुछ बहुत अच्छा सा, कुछ फनी सा इंसिडेंट अगर आप शेयर करना चाहें हमारे साथ, बहुत सारे व्यूअर हैं यहाँ पर. निशा, पता है जैसे सीआईडी में मैंने ना 11 साल मैंने सीआईडी किया, इट्स अ वेरी लॉन्ग टाइम. सो मेरे पास राइट एक राइट कोई इंसिडेंट नहीं होगा बताने के लिए, बट मैं इतना बता सकती हूँ ना, सीआईडी शूटिंग बहुत फन होती थी. मतलब मैं ऐसे सीआईडी याद करती हूँ ना, तो मेरे को सिर्फ ऐसे हंसी और मस्ती आती है. बिकॉज क्या होता है, बहुत सारा काम करते करते आप बहुत कंफर्टेबल हो जाते हो सारे लोगों के साथ. राइट और हमारे यहाँ राइट चेंजिंग रूम से होते थे, जैसे कि सब ऑल जेंट्स ऑल मेन उनका एक चेंजिंग रूम, और सब गर्ल्स उनका एक चेंजिंग रूम. तो हम लोग सब साथ में मेकअप करते राइट थे, साथ में खाना तो हम लोग सब साथ में खाते थे. और शूटिंग पे भी ऐसा होता है कि हमारे जनरली सीन्स में सब भी लोग होते हैं, आपके ब्यूरो सीन्स में लोग, राइट फोरेंसिक सीन में लोग, तो और कर करके हम लोग इतने प्रो हो गए थे वो शो और वो सीन्स और हर चीज के, मतलब राइट बहुत वी आर एब्सोल्युटली द कैरेक्टर्स, एंड वी वर सो कंफर्टेबल विद द शो, विद द कैरेक्टर दैट वी वर प्लेइंग विद ईच अदर. इमेजिन इतने सालों से हम साथ में हैं, इतने सालों से रोज मिलना, मतलब संडे को भी कितनी बार शूटिंग होती थी, सो इंसान बहुत राइट क्लोज हो जाता है. तो बेसिकली व्हाट आई कैन से इज, हंसते हंसते शूटिंग करते थे. वो लाइंस के वक्त हम लोग सीरियस रहते थे, उसके बाद जैसे ही कट हुआ, अगेन यूज टू स्टार्ट लाफिंग, कोई जोक्स क्रैक राइट कर रहा है, तो खाना ये वो. तो बहुत ही कुछ कुछ फनी इंसिडेंट्स हुए, मतलब ग्रेट दोस्त ग्रेट लवली ग्रेट इयर्स आई वुड से सीआईडी के. राइट राइट और राइट वैसे ठीक है हर ठीक छोटे है. आई वुड से, सो और आई मीन, जब आपने मिस वन मोर थिंग, जब हाँ आपने मिस इंडिया में पार्टिसिपेट किया था, तो वो वाला एक्सपीरियंस भी मैं चाहती हूँ थोड़ा सा आप शेयर मिस करेंगे. इंडिया, हाँ मिस इंडिया में क्या हुआ था, मिस इंडिया में मैं बहुत छोटी थी, ठीक है. तो मिस इंडिया के टाइम पे मैं कभी अपने मम्मी पापा के अलावा नहीं रही थी, मतलब मुझे ओके हमेशा, तो कभी भी ऐसे अकेले रहने की आदत नहीं थी. और सडनली इमेजिन, एक छोटी लड़की घर से बाहर 1-2 महीने के लिए अपने ट्रेनिंग के लिए जाती है, एंड यू आर सराउंडेड बाय ऑल दी गर्ल्स और प्रोफेशनल गर्ल्स जो एकदम प्रैक्टिस, जो जीतने आई हैं वहां पे, उनका एक्सपोजर ही अलग था. और सो आई राइट आई यूज्ड टू बी वेरी, जैसे मैं बहुत बार ऐसे वो हो जाती थी कि आज मैं कहाँ आके फंस गई हूँ, मुझे अपने घर जाना है वापस. एंड तो मतलब वो जो स्पिरिट होता है ना कि आई एम हियर टू विन, मैं क्राउन जीत के जाऊंगी, तो
वैसा नहीं था। एक राइट सेकेंड देखो, क्या इट्स टू डार्क दीपक, कैन यू पुट अ लैंप समथिंग हियर? सो ये था मिस इंडिया की, मेरे ये यादें हैं। बट वी हैड ग्रेट ट्रेनिंग इन मिस इंडिया। तो मिस इंडिया इज ऑल्सो मोर लाइक यू नो, एक महीने की ट्रेनिंग होती है एंड एक्सपर्ट्स फ्रॉम ऑल द इंडस्ट्रीज टू कम एंड टीच अस। आई रिमेम्बर वी हैड सबीना मर्चेंट, डॉक्टर पूरा दिन सुबह सुबह 5:30 बजे उठते थे हम, वो स्ट्रिक्ट ट्रेनिंग होती थी हमारे, वर्कआउट की पूरे दिन एक्टिविटीज होते थे, और फिर रात को मतलब, सो इट्स आई थिंक इट्स अ वेरी गुड ट्रेनिंग फॉर यू कैन से यू अ पर्सन विल गेट ग्रूम इन अ मंथ एंड देन यू हैव द बेस्ट ऑफ इंडस्ट्री कमिंग एंड टीचिंग यू। दैट वॉज मिस इंडिया। I mean that's what I wanted to know, that because the program that you have designed for the grooming and etiquette, I mean that training that you have had during that time must have helped you a lot designing this course. Right. So I would request you to And it has helped me, and also for future tayari we have you know, we have collaborators and experts in future tayari. So jo jis cheez mein expert hai वो कोर्स को डिलीवर कर रहे हैं। लाइक हमारे ग्रूमिंग एंड एटिकेट में वी हैव अ लवली पर्सन कॉल गीताश एंड श्रीराम सर ओन स्कूल, एंड उनका बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है। तो उन्होंने जिस तरह से एटिकेट और ग्रूमिंग पूरे कोर्स में कवर किया है, सो आई थिंक अ कॉलेज स्टूडेंट जो कॉलेज से निकल के अभी बस जॉब में जाने वाला है, या जिन्होंने नई नई अपनी जॉब शुरू की है, उनके लिए मतलब A to Z उन्होंने पूरी तरह से कवर किया है। मतलब आपको एग्जैक्टली कपड़े कैसे पहनने चाहिए, ऐसे नहीं कि बड़े बड़े ब्रांड्स जो भी लिमिटेड रिसोर्सेज है उसमें कैसे आप अच्छे दिखो, आप कैसे बिहेव करो, एंड वेरी लाइक क्यूबिकल एटिकेट से लेकर कैफेटेरिया एटिकेट और बोर्डिंग रूम में कैसे बिहेव करना है, कैसे बोलना है, कैसे खाना है, बहुत अच्छे से उन्होंने कवर किया है। वैसे ही हमारा जो कोर्स है ऑन इफेक्टिव कम्युनिकेशन, so जैसे right. मैंने कहा you know, so many people we have issues about our communication, तो you know, जैसे कि स्ट्रेंजर के साथ कैसे आप बात की शुरुआत करो, what is small talk, exactly. फिर आप अपने आप को अगर आपको तुरंत इंट्रोड्यूस करना है किसी जगह पे यू नो इन लाइक 30 seconds, तो हाउ डू यू हैव योर एलिवेटर पिच, तो वो इफेक्टिव कम्युनिकेशन कोर्स में एवरीथिंग, क्या क्या व्हाट आर द बैरियर्स ऑफ कम्युनिकेशन जिसके वजह से यू नो हम यू नो लैंग्वेज हो सकती है, और बहुत सारे हमारे इमोशंस हो सकते हैं, अगर इफ आई एम वेरी इमोशनल और तो मैं अच्छे से अभी बात नहीं कर पाऊंगी, तो इस सारी चीजों को बहुत अच्छे से कवर किया है। स्पेशली आजकल का कम्युनिकेशन ये पूरा वर्चुअल हो गया, इमेजिन मतलब कैसे कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो इसके भी एटिकेट्स होते हैं कि आप जो मैं आज फॉलो नहीं कर रही हूँ, यू हैव टू मेक श्योर दैट आपका इंटरनेट कनेक्शन बहुत सही हो, जो मैं अपने एटिकेट No, but it's okay. It's lovely to hear you. How do you prepare for an online interview and for a Zoom session, for a Google session, everything? So very, very today's day course, I would say. मतलब आज के दिन में बहुत जिसको you know practical है और काम आएगा। वैसे छोटे-छोटे courses हैं। मतलब एक घंटे में खत्म हो जाए। तो आपको बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि महीनों तक चल रहा है, हफ्तों तक चल रहा है। Very practical. And by the way, Nisha, for your special people, आज मैं उनको स्पेशल डिस्काउंट भी देना चाहूंगी। आई विल गिव अ स्पेशल डिस्काउंट बिल्कुल और अपने सारे लोगों को मैं टाइप कर दूंगी एंड में, इट्स फर्स्ट 50 FIRST 50। सो ये हमारा कूपन कोड है और आप प्लीज लेते वक्त ये दीजिए, सो देन यू विल गेट अ 50% डिस्काउंट बिकॉज योर स्पेशल हियर। ग्रेट ग्रेट ग्रेट, तो मैं टाइप कर रही हूं और बाद में अपने बायो पे भी लिख दूंगी मैं, अगर कोई आप भूल जाते हैं, बायो ऑफ फ्यूचर तैयारी, और आप यहाँ से कूपन कोड ले सकते हैं। राइट वी गॉट इट, फर्स्ट 50। एंड श्रद्धा, लाइक इफ वन वांट्स टू गो फॉर दीज कोर्सेस, तो उनको कहाँ पर जाके खुद को रजिस्टर करना होगा? futuretayari.com मैं वो भी यहाँ पे टाइप करती हूँ। इनफैक्ट फ्यूचर तैयारी के बायो पे भी उसका लिखा हुआ है, अगर आप भूल जाओ तो, बट फ्यूचर futuretayari.com। आई होप नाम आसान है, आपको याद रहेगा, फ्यूचर की तैयारी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सो हाँ, बायो में जाके प्लीज चेक आउट आवर वेबसाइट, और बहुत इजी है, आप
वहाँ पे सारे कोर्सेस है, उनका ट्रेलर है, आप देखिए आपको कौन सा कोर्स इज सूटेबल, आपको सबसे ज्यादा किस कोर्स में फायदा होगा प्लीज. और हम और भी नए नए कोर्सेज लाने वाले हैं, हमने जस्ट शुरू किया है. So Nisha is the first person that we are going live with, by the way. Yes, and as I told in the beginning as well that I am so lucky that, I mean, you are the first celebrity I'm going live with, and I'm so excited about it. All my wishes. इसके बाद अब celebrity endorse करना अपने Instagram. Thank you so much. And my many students from my like whom I've trained, they are here. They are also very happy to see you. And definitely, I mean, after this session also, I will ask them to join this course on futuretiyari.com. And Shraddha, anything else you would like to add? Because you are clear now, once again. You are clear. Yes. मैं मेकअप नहीं भी करती तो भी फायदा नहीं था, आप तो मुझे देख ही नहीं पा रहे, मैं ऐसे गंदे कपड़ों में बैठ जाती, क्या फर्क पड़ता. So all I want to say, you know, real wisdom जो मैंने अपनी लाइफ में सीखा है कि कैसा है कि कुछ लोग होते हैं ना, वो ऐसे लगते हैं कि हम उनको देखे लगते हैं, they are so smart and you know they don't need everything great for them. You know, कुछ लोग होते हैं, they must be they're born smart maybe, पर सबके साथ ऐसा नहीं होता है. सो लेकिन ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, लेकिन कितनी बार हम सिर्फ देखते रह जाते हैं कि यू नो आई विश मैं ऐसी हूँ, आई विश मैं ये कर सकती हूँ, आई विश मुझे ये मिले. बट बिलीव मी, अगर मेरे जैसा एवरेज इंसान जो आपको ऐसा लगेगा ओ लुक एट दिस शी इज अ सेलिब्रिटी, बट नो, अगर मेरा पहले के फोटोज देखोगे एंड ऑल, मेरे जैसा एवरेज इंसान अगर कर सकता है, सो प्लीज यू शुड बिलीव इन योर सेल्फ. और यू नो अपने आप पे थोड़ा काम करिए, बिट ऑफ फोकस, और वो बोरिंग नहीं है एक्चुअली, एक बार करने लगते हैं ना, और आजकल इतने ज्यादा रिसोर्सेस हैं, अगर अपने आप पे थोड़ा काम करने लगते हैं तो मजा आने लगता है, और रिजल्ट्स जो भी मिलते हैं, निशा विल आल्सो वाउच फॉर, बिकॉज क्या टाइम लिमिटेड है, हम लिमिटेड टाइम के लिए यहाँ पे आए हैं, तो यार अच्छे से जीते हैं, जो चाहिए वो पाते हैं, मिल जाएगा, है ना. हाँ, उसके लिए. और पहले क्या होता था, अरे बड़े बड़े शहरों में, बड़ी बड़ी जगहों पर, मेरा बांद्रा गर्ल, ये वो, साउथ बॉम्बे गर्ल, तो अलग बात होती है. बट टाइम बदल गया है, इट्स एवरीथिंग इज डिजिटल, कोई कहीं भी बैठ के कुछ भी कर सकता है. इमेजिन वी आर यस, बिकॉज़ ऑफ कोरोना ओनली वी आर डूइंग दैट, बिकॉज़ ऑफ कोरोना आल्सो एंड एवरीथिंग इज नाउ. और ये दुनिया बहुत फास्ट पेस में बदल रही है, सो आजकल क्या होगा, अभी तुम्हारा मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से इतनी सारी जॉब्स, मतलब कुछ कुछ जगह पे है ना, वो सब मशीन काम करेगी, तो इंसान के जो स्किल्स होंगे जो हमारे लिए बहुत जरूरी होंगे, हमको उस पे इनकैश करना चाहिए, मतलब हमको उसको स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथन करना चाहिए. सो एंड इट इज नॉट दैट डिफिकल्ट, बिलीव मी, इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट, जस्ट गिव सम टाइम टू योर सेल्फ एंड फोकस ऑन योर सेल्फ, आपको डायरेक्शन मिलेगा. सबसे इम्पोर्टेंट है चाह चाहिए, चाह होगी तो सब हो जाएगा, है ना. एग्जैक्टली. Or Shraddha, I am very much sure that all the people would like to see you again. So, aap kab dobara se hamare sath live jayenge? Please tell me. Karte na. Karte na. Abhi toh main ghar. Abhi toh main ghar mein hum. Bombay wale toh aur bhi zyada ghar pe. Aap log toh fir bhi thoda ghoom rahe hain Delhi mein. Maine suna hai ki yahan pe aap thoda khul gaya hai. यहाँ पे अभी भी खुल गया, एक्चुअली डर खत्म हो गया है, कोरोना तो है अभी भी, बट बिकॉज पीपल आर सो फेड अप स्टेइंग एट होम, सो एटलीस्ट मैं भी मतलब एक महीना तो वॉक के लिए बिल्कुल नहीं निकली थी, बट देन आई वाज लाइक नहीं, अपने हेल्थ का ध्यान रखना है, सो आई स्टार्टेड गोइंग आउट इन द सोसाइटी एंड स्टार्टेड वॉकिंग अगेन. बट श्रद्धा, मैं ये कहना चाहूंगी कि मेरे सारे स्टूडेंट्स बहुत लकी हैं जो अभी आपको देख रहे हैं, और जिन्होंने आपसे जो सीखा, जो आपने आज बताया, एंड आई एम श्योर कि वो जल्दी से फॉलो करेंगे फ्यूचर तैयारी को, आपके पर्सनल अकाउंट को, और futuretiyari.com पर जाकर जल्दी से रजिस्टर कर लीजिए, बिकॉज फर्स्ट 50 जो भी होंगे, अगर आप फर्स्ट 50 कूपन टाइप करते हैं तो आपको 50% ऑफ भी मिलेगा, तो जल्दी से जाके रजिस्टर करिए. और आई एम श्योर कि श्रद्धा वापस हमारे साथ जल्दी जुड़ेंगी एक और लाइव शो के लिए, और हमें बहुत सारा ज्ञान देंगी कैसे खुद को कॉन्फिडेंट बनाए और कैसे एक सक्सेसफुल पर्सनालिटी बने अपनी लाइफ में.
थैंक यू निशा, थैंक यू फॉर सच वार्म ऑल वर्ड्स। बस मैं राइट चाहती हूँ कि थोड़ा खुल जाए। मैं तो पक गई हूँ घर बैठे बैठे। सही में मतलब ऐसे लग रहा है कि समटाइम्स यू नो यू जस्ट वॉन्ट टू मीट पीपल एंड दैट स्टेज। और पर ये करके ना थोड़ा ऐसे लगता है कि दैट भले हम सही में सामने नहीं है, भले आप सभी लोग यहाँ पे नहीं है, बट यू नो यू आर, वी आर काइंड ऑफ टुगेदर। आपके मैसेजेस हैं, आई कैन सी निशा, एंड सो दिस इज आई फील नाइस रादर राइट देन बीइंग राइट। लोनली। और मैं ये भी कहूंगी अपने सभी जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं कि अभी बिकॉज वी नो कि सभी घर पर हैं, थोड़ा थोड़ा सबके पास एक्स्ट्रा टाइम है, तो प्लीज आप खुद को स्किल कर लीजिए, चाहे टेक्निकल स्किल्स हैं या फिर सॉफ्ट स्किल्स हैं। बिकॉज जैसे ही आपके पास प्लेसमेंट का टाइम आएगा या आपको प्रमोशन भी चाहिए है लाइफ में या फिर और भी चीजों के लिए आपको जो भी कॉन्फिडेंट बनना है, तो यही टाइम है, इसको यूटिलाइज करिए, अच्छे से जाइए सीखिए, और प्लेसमेंट हम के लिए जल्दी से हमारा मिलते इंटरव्यू हैं। का भी कोर्स आ रहा है बहुत जल्द, अभी दो हाँ दिन कल या परसों ही। हाउ डू यू प्रिपेयर फॉर एन इंटरव्यू, और बड़े प्रैक्टिकल हाँ तरीके से जिन्होंने डिलीवर किया है, वो ही इज ऑल्सो एन एक्सपर्ट। वो बहुत यंग है, मतलब ही जस्ट 25। उन्होंने इंटरव्यू रिसेंटली दिए हैं, बहुत सारे लिए हैं, एंड ही इज वर्किंग विद अ स्टार्टअप एंड ही इज गोइंग फॉर हिज एमबीए। उनको बहुत ही अच्छी आई थिंक एलबीएस स्टैंडर्ड बिजनेस स्कूल, वहां पे एडमिशन मिला है। सो ही इज शेयरिंग हिज प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, और ग्रेट सब सेम एज के लोग बताते हैं, तो वो एक लेवल उनको यू नो द कनेक्ट इज मच मोर। सो ये वाला कोर्स भी जिनको भी राइट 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 उसके लिए तैयारी करनी है, प्लीज गो टू दिस कोर्स। या श्रद्धा मैम राइट कम टू राइट। मानी एंड श्रद्धा। हाँ श्रद्धा, मैं वही कह रही थी कि बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं, तो आप प्लीज किसी को रिप्लाई करना चाहते हैं तो श्रद्धा प्लीज मैम कर एंड निशा मैम दीजिए। आर आवर इंस्पिरेशन, रेसा एंड रेना। थैंक यू, थैंक यू, आई लाइक थैंक योर यू, ट्विन थैंक यू सो सिस्टर। मच। ओके, और भी ऊपर भी बहुत सारे कमेंट्स हैं, बहुत निशा आप सारे। भी देखिए, और अगर आपको ऐसा कुछ लगे प्लीज सजेस्ट हाँ समथिंग टू हाँ हाँ किड्स हाँ इन द कोरोना, हाउ टू बी हैप्पी। रितु आई अंडरस्टैंड, किड्स के राइट लिए आई थिंक निशा अच्छे से बता पाएगी विद किड्स। इट्स आई थिंक इट्स अ टफ वन ना। इम्पोर्टेंट कि या बिकॉज अभी हम घर में है ना, सो वी कैन हैव लॉट ऑफ फन लर्निंग गेम्स विदाउट किड्स, क्योंकि हम वैसे जब जॉब में होते हैं तो अपने बच्चों को टाइम नहीं दे पाते हैं, बट अब हम घर में हैं, वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, तो हम उनके साथ बहुत सारे फन लर्निंग गेम्स हैं जिसमें हम उन्हें बातों बातों में सिखा भी सकते हैं, चाहे वो इंग्लिश लैंग्वेज है या कोई और लैंग्वेज है या लाइफ स्किल्स हैं, और हम उनके साथ गेम्स खेल के भी खुद को भी पेपर रख सकते हैं और बच्चों को भी पेपर रख सकते हैं। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं ऊपर, मैं देख गंगा गगनदीप कह रहे हैं, निशा मैम आई एम स्टूडेंट ऑफ 12th क्लास, प्लीज सजेस्ट हाउ टू गेट टू नो नॉलेज ऑफ सॉफ्ट स्किल्स। ओके, आप ही प्लीज क्योंकि आंसर बहुत कर सारे दो इसको। बहुत सारे हैं, गगनदीप बहुत सारे मतलब एवेन्यूज हैं। हाँ हाँ सॉफ्ट स्किल्स के बारे में निशा मैम कब से कर रही हैं सॉफ्ट स्किल्स का काम, हम अभी कर रहे हैं फ्यूचर तैयारी। गो टू फ्यूचर तैयारी वेबसाइट आप देखिए, कि आप ट्रेलर भी देखेंगे तो भी आपको आइडिया आ जाएगा कि सॉफ्ट स्किल्स की जरूरत क्यों होती है, सॉफ्ट स्किल्स क्यों क्या है, होते हैं, यूज बहुत में लाइफ अच्छा। में क्या फायदा होता है, ये सारी चीज। यस राइट, और भी बहुत सारे सी वन इज कमेंट्स रियली हैं। नॉस्टैल्जिक बिकॉज वी सॉ हर इन आर एंटायर चाइल्डहुड, शी इज ऑलमोस्ट एवरी 90s बॉर्न चाइल्ड क्रश। मालविका थैंक यू, सो क्यूट। राइट, एब्सोल्युटली शी इज राइट, यू नो। मिस यू श्रद्धा मैम, थैंक यू। वी यूज टू वॉच सीआईडी एवरी डे, नो एवरी डे। हाँ, एवरी फ्राइडे लुकिंग डैश। नो आफ्टर लाइक या ओके, हाँ हर्षल पहले तो राइटिंग रिपीट रिफ्रेश्ड आफ्टर या रिपीट आते थे ना बहुत सारे। हाँ थैंक यू फिर थैंक यू या ओके। सो वन मोर क्वेश्चन आई वुड लाइक टू टेक। तब तक मैं बताती हूँ, शैली वर्मा पूछ रही है कि श्रद्धा आई वॉन्ट टू नो हाउ राइट कैन आई बी डिटरमाइंड मोर फॉर माई ड्रीम्स। राइट राइट पता मैं आपको बता रही हूँ, पहले मुझे लगता था जैसे मैं थी, मुझे नहीं लगता था कि मैं कोई बड़े काम करने के केपेबल हूँ, मैं बड़ा सोचती नहीं थी। बट नाउ प्लीज शैली आई एम टेलिंग यू, थिंक बिग, रियली थिंक बिग। और अपने आप को कम मत समझो, क्योंकि हमको ही कभी कभी लगता है कि हम
मैं कह रही थी ना कि हमें अपने आप पे भरोसा नहीं होता है, पर अगर हम राइट अपने आप पे भरोसा करेंगे ना, तो हम ऐसे ऐसे चीजें कर सकते हैं ना कि हम अपने आप को ही सरप्राइज कर देंगे। राइट राइट ये राइट मेरे साथ भी हुआ है, और बट जस्ट ड्रीम बिग। और मैंने कहा ना कि वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन एंड लॉ ऑफ कॉन्सेंट्रेशन, उस चीज को अट्रैक्ट करो और उसी चीज के पीछे काम करिए, करते जाइए करते जाइए। कब वो चीज पता है, इट्स लाइक आप शायद बहुत यंग है, आई कांट एक्सप्लेन यू हाउ लॉ ऑफ कंपाउंडिंग वर्क्स, पर आप करते जाइए करते जाइए, फिर पहले पहले बहुत टाइम लगता है लेकिन बाद में चीजें फास्ट होने लगती है। प्लीज ट्राई, करने में तो कोई हर्ज नहीं है, वैसे भी नहीं तो हम टाइम पास ही करते होते हैं, तो ये अपने ड्रीम पूरे करने में फायदा। मैं भी यहाँ जितेंद्र ने क्वेश्चन पूछा है कि प्लीज शेयर योर व्यू ऑन लॉ ऑफ अट्रैक्शन एज वेल, कि मैंने अपनी लाइफ में जो भी चाहा है वो मुझे मिला है, कुछ चीजों को थोड़ा टाइम लगा है, बट जब आप कॉन्स्टेंटली किसी चीज के बारे में सोचते हैं, और ना केवल सोचते हैं बल्कि उसमें एफर्ट्स भी डालते हैं, सो सूनर और लेटर वो आपको मिल जाता है, जिसका एक एग्जाम्पल आज भी है कि मैं आपसे डायरेक्ट बात कर रही हूँ, सो ये भी एक ड्रीम कम ट्रू है, विच इज अ पार्ट ऑफ माई लॉ ऑफ अट्रैक्शन थिंग। एंड दैट यस यस एंड आई सजेस्ट ऑल ऑफ यू कि जो भी आप चाहें, जो भी आप चाहें आप उसे अचीव कर सकते हैं, बस उसके लिए आप काम करते रहिए, मतलब छोड़ना नहीं है काम बीच में, आप लगातार उसके बारे में काम होता है ना। लॉ ऑफ अट्रैक्शन पे हम सोचते तो हैं, पर आप कैसा होता है, ऐसा नहीं कि सब सोचने से होता है, पर जैसे आप सोचते जाते हैं देन यू नो योर सबकॉन्शियस वो चीज है ना आपके सबकॉन्शियस दिमाग में घुस जाती है, एंड ऑटोमेटिकली यू स्टार्ट वर्किंग इन दैट डायरेक्शन। इतना मैजिकल हो जाता है कुछ, क्योंकि हम कहते हैं वो सोचने से शुरू होता है, फिर वो चीज आपके सबकॉन्शियस दिमाग में आती है, और कहीं ना कहीं फिर आप वैसे ही डिसीजंस लेने लगते हैं उस डायरेक्शन में, उसी काम करने लगते हैं, हमें पता नहीं चलता है, फिर वो रिजल्ट आता है। राइट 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 राइट। अनामिका पूछ रही है, अनामिका पूछ रही है, आई मीन शी इज आस्किंग टू यू आई गेस दी, अगर स्टूडेंट्स को जो करना है और पेरेंट्स के सपोर्ट नहीं है तो क्या करें? जैसे कि क्या करना है आपको, मुझे ये तो बताइए करना है आपको जो पेरेंट्स सपोर्ट नहीं कर रहे। अगर आपको कुछ चीजें हैं जो पेरेंट्स सपोर्ट नहीं ही करेंगे, सी इट्स अ जनरेशन गैप। जैसे मैं मान सकती हूँ, अगर आपको आजकल के जनरेशन ही नाइट आउट करता है, रात को फ्रेंड्स के पास उनको रहना होता है, थोड़ी पार्टी करनी होती है, एंड यू नो अलग अलग ओपिनियंस हो सकते हैं, कोई पेरेंट्स बोलेगा हाँ जाओ बेटा इट्स ओके कर लो, कोई और उनको लगेगा उनके पेरेंट्स तो हाँ बोलते हैं, मेरे पेरेंट्स क्यों नहीं। सो दैट इज अपना, हर पेरेंट्स की अपनी सोच होती है, यू हैव टू रिस्पेक्ट दैट। या तो आप वो आपके पास वो स्किल हो कि आप कन्विंस कर सकते हैं आपके पेरेंट्स को, और एंड और क्या चीज है, सवाल ये था कि पेरेंट्स को कैसे कन्विंस की जाए कि हमें क्या चीज करनी है। यस यस दिस वाज अ क्वेश्चन, या सो देन इट जस्ट डिपेंड्स कि व्हाट इज द थिंग दैट यू रियली वांट, क्योंकि ये है कि आजकल के पेरेंट्स, मैं ये मानती हूँ कि आजकल जमाना इतना फास्ट चल रहा है ना कि पेरेंट्स कभी कभी इतने अपडेटेड नहीं होते। सो जैसे कि अगर आपको कोई नया प्रोफेशन करना है, इफ यू वांट टू ट्राई अ न्यू प्रोफेशन, लेकिन पेरेंट्स अगर उनको वो प्रोफेशन के बारे में नहीं पता है तो वो जनरली आपको अलाउ नहीं करेंगे। सो देन यू हैव टू मेक श्योर आप कैसे अपने पेरेंट्स को, आपको अभी उल्टा हो गया है, पहले पेरेंट्स बच्चों को ज्ञान देते थे, पर इतना फास्ट टाइम है ना कि पेरेंट्स आर नॉट दैट अप टू डेटेड, तो अप टू डेट, सो आपको आपके पेरेंट्स को ज्ञान देना पड़ेगा। आप कैसे देंगे वो अभी आपकी रिस्पॉन्स है, आप मतलब आप उनको कोई वीडियो दिखा दीजिए या ऐसे एक्सपर्ट से मिलवा दीजिए पेरेंट्स को, ये बहुत अच्छा टैक्टिक है, पेरेंट्स को आप ऐसे एक्सपर्ट से मिलवा दीजिए, जब उनकी बात सुनेंगे ना तो पेरेंट्स आपको बिलीव करेंगे। Absolutely, सो ये चीज, तो अगर आपको आपको एक्टिंग में आना है तो आप श्रद्धा मैम से बात करा दीजिए, तो डेफिनेटली पेरेंट्स का भी ट्रस्ट है वो बिल्डअप हो जाएगा। एक्टिंग में आने के लिए मैं कहूंगी कि थोड़ी सी आई विल नॉट सजेस्ट इफ यू आर वेरी यंग, नो मैं अभी भी कहती हूँ कि आप अपना थोड़ी पढ़ाई पढ़ाई करने के बाद, इसलिए ऐसा नहीं है कि सेफ्टी जब चाहिए जॉब मिल जाएगी, वो बात नहीं है, थोड़ी सी जब हम एटलीस्ट ग्रेजुएट होते हैं ना तो हमारे हमें थोड़ी मेच्योरिटी आती है, तो वो एज की मेच्योरिटी भी आनी थोड़ी जरूरी है, बिकॉज देन यू डील विद पीपल, यू एनी काइंड टू डू एनी काइंड ऑफ वर्क। और इफ यू वांट टू एक्ट, आज शहर में आज कल थिएटर ग्रुप्स है, आप ये मत सोचिए कि अरे मेरे को कब बॉम्बे से कॉल आएगा, मैं ऑडिशन तब दे पाऊंगी, नो यू नीड टू वर्क ऑन योर स्किल। बॉम्बे में भी है ना बहुत लोग बैठे हैं टू बिकम एक्टर्स, टू बिकम डायरेक्टर्स,
इसके बारे में भी कोर्स आने वाला है निशा, यू नो देयर इज अ कोर्स ऑन करियर्स बिहाइंड द कैमरा, बिकॉज जहां मैं जाती हूँ ना मुझे वंडरफुल बहुत लोग पूछते हैं कि हमको भी सिंगर बनना है, हमको फोटोग्राफर, तो हम लोग क्या करें, किस तरह से है? सो व्हाट आई रियलाइज इज लोगों को ना सिर्फ एक्टिंग, प्रोडक्शन, डायरेक्शन, फोटोग्राफर इतना ही पता होता है, पर फिल्म बनाने लाइक टीवी शो या वेब शो, फिल्म के पीछे ना 100-200 लोग, 200-300 लोग एक आर्मी होती है, और बहुत सारा काम चलता है, बहुत सारे प्रोफेशंस है बिहाइंड द कैमरा, और उसके बारे में हम बताते हैं कोर्स में जिसका नाम है करियर्स बिहाइंड द कैमरा। तो अगर वो देखेंगे तो आपको सब पता चलेगा कि कैमरे के पीछे क्या होता है, प्री प्रोडक्शन, पोस्ट प्रोडक्शन, एडिटिंग, कितने सारे तो इफेक्ट्स होते हैं, बहुत ज्यादा। सो इफ यू आर इंटरेस्टेड यू शुड गो थ्रू दैट कोर्स एज वेल। और कहने का मतलब है अगर आपको एक्टिंग करनी है सो आई वुड से कि आपके शहर में जो भी थिएटर ग्रुप्स होते हैं ना प्लीज वो ज्वाइन कीजिए, बिकॉज ये वो दिन गए कि अरे मैं बहुत खूबसूरत दिखती हूँ सो आई कैन बी एन एक्टर। नो, यू हैव टू एक्ट वेल, बी अ गुड एक्टर। सो आप थिएटर ग्रुप ज्वाइन कीजिए, आप प्रैक्टिस कीजिए, और फिर वहां से जितना आप प्रैक्टिस करेंगे ना उतने स्मूथ होते जाएंगे आप, एंड देन यू कैन थिंक आफ्टर अ सर्टेन टाइम देन यू कैन थिंक यू नो टू कम टू बॉम्बे एंड ट्राई योर हैंड्स आउट। और आजकल लगे डिजिटाइजेशन की वजह से आप ऑनलाइन भी बहुत सारे ऑडिशन दे सकते हो अपने, नहीं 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 मुझे तो बहुत मजा आ रहा है, आई एम श्योर कि सबको मजा आ रहा होगा। मैं बट फिर भी कहूंगी कि अगर हमारे पास 5 मिनट्स हैं तो आप जल्दी जल्दी प्लीज क्वेश्चन पूछ लीजिए। किसी ने पूछा है कि वेयर इज योर फ्यूचर तैयारी लोकेशन? फ्यूचर, अरे डार्लिंग, फ्यूचर तैयारी ऑनलाइन है, तो आप www.futuretayari, www छोड़िए, सिर्फ futuretayari.com पे जाइए, वहां पे हम आपको मिल जाएंगे, अपने घर में, आपके ड्रॉइंग रूम में, बेडरूम में, कहीं से भी करिए, विल बी देयर। राइट राइट राइट। जैसे वन मोर क्वेश्चन, बायजूस, अनअकैडमी, वेदांतु, ये बायजूस ऐसे पता होगा ना, वो करते आप घर पे बैठ के करते हैं, वैसे ही फ्यूचर तैयारी है। एस घोष इज आस्किंग पर्सनालिटी स्किल कैसे डेवलप कर सकते हैं? थ्रू पीपल। अभी आप या तो लोगों से आप मिल नहीं सकते, सो जैसे कि कोर्सेज हैं, निशा मैम सिखा रही है, फ्यूचर तैयारी सिखा रहा है, सो एक भी कोर्स कंप्लीट करेंगे आपको पूरा डायरेक्शन मिलेगा कि क्या क्या सीखने मिलता है। Born with the name Killy Jolly saying, what will you do in order to reach your aim for future tayari? What will you do in order to reach your aim? What do you mean with this, Jolly? आपके aim के लिए आपको क्या करना चाहिए? ये है आपका सवाल, क्या future tayari तक पहुंचने तक आपको क्या करना चाहिए? Just go to the website futuretayari.com, you will get it. Ma'am, how can I get confident for any work? I have Ressa and Rena. I have covered a course on how to develop self-confidence. Just go through it. I'm opening up the course for everyone. Just go through it and you'll get to know. Right, Shana, right, right. Any other question, guys? I want to become an actor. Jaleeli question puch lije. When in an interview do we have to sit up straight because I always bend a little? Born with the name bend a little. Like, oh, you stoop, don't stoop. ऐसे मत करिए, झुकिए, थोड़ा सा स्ट्रेट बैक, बहुत भी ऐसे अननेचुरल नहीं, बट जस्ट बी नेचुरली स्ट्रेट। राइट, बॉडी लैंग्वेज इज इंपॉर्टेंट एंड वी ऑल्सो कवर बॉडी लैंग्वेज इन कोर्सेज। यस, राइट। मेरे तो कॉन्फिडेंस लेवल लो हो जाता है कुछ करने जाओ। सुगंधा, ask me about it, we have to leave, no, give me like 5 minutes. मुझे एक्चुअली कहीं सुगंधा, ask me about it. हाँ, that's why I'm saying ना, जलीली क्वेश्चन पूछ लीजिए सब। कॉन्फिडेंस लो हो जाता है, उस पे काम करना पड़ता है। मैं मुझे लगता है I was this queen of being low confident always, so but then I worked on myself and now things are much better. Right. ओके, अगेन एस घोष इज आस्किंग स्पोकन इंग्लिश स्किल कैसे डेवलप कर सकते हैं? कोर्स ज्वाइन करिए अभी फ्यूचर तैयारी के साथ। फ्यूचर तैयारी में आने वाला है, बहुत जल्द स्पोकन इंग्लिश पे आने वाला है, बिकॉज़ आई रियलाइज इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट हम सबके लिए। अच्छा, वेयर इज योर फ्यूचर तैयारी इज लोकेशन? लोकेशन अपना फोन है,
मतलब सब लोग अलग अलग जगह बैठे हैं, फ्यूचर तैयारी के जो एक्सपर्ट्स हैं जिन्होंने कोर्सेज बनाए हैं, जैसे मैं बॉम्बे में बैठी हूँ, कुछ लोगों ने कोर्सेज बनाए अहमदाबाद, दिल्ली, कैलकटा, आगरा, लिटरली ऐसे एक्सपर्ट्स इधर उधर ऑल ओवर इंडिया से हैं जिन्होंने कोर्सेज बनाए हैं एंड दे आर कोर्सेज फॉर फ्यूचर तैयारी। सो आपका फोन है, वो लोकेशन, आपको कहीं आने की जरूरत नहीं है, अपने कभी भी जब भी आपको फुर्सत मिले आधा घंटा देख सकते हो, फिर आप थक गए, आपको ब्रेक लेना है, खाना खाना है, आप वापस रन करके वहीं से कोर्स शुरू हो जाए। और कोर्स हिंदी में है, बहुत अच्छी भाषा में है, जैसे मैं और निशा बात करें ना, एकदम चिल वाली लैंग्वेज, वैसे लैंग्वेज बिल्कुल पढ़ाई वाली चीज नहीं है, आपको मजा आएगा आई एम श्योर। ओके, सो लेट्स टेक दिस लास्ट क्वेश्चन श्रद्धा। Whenever I go on stage, you become nervous. So what should I do? Please answer this question. So नहीं होता है, आपको पता है कितने, let me tell you a secret, कितनी भी बार stage पे गए हो ना तो भी थोड़े nervous तो हो ही जाते हैं। मतलब मैं भी I must have been on stage not many times. सो फर्स्ट ऑफ ऑल पता है क्या, कुछ जब बात करनी होती है ना, जब जाके खड़े रहना होता है फिर तो फिर आसान है, फिर तो बस ऐसे ऊपर ऊपर से दिखा दियो ऐसे, जब बोलना होता है तब ये डर लगता है ना कि मैं भूल गई तो, मतलब ये पॉइंट में ब्लैंक हो गई तो, और ये सारे होते हैं। सो क्या कीजिए, मेरा एक बात है, रट्टा मत मारिए, जो जो भी बोलना होता है ना फुल रट्टा मारते हैं ना, तो क्या होता है एक दो वर्ड्स भी भूल जाते हैं तो फिर आगे का याद नहीं रहता है। पॉइंट्स याद करके जाइए कि ये सब्जेक्ट ये सब्जेक्ट ये सब्जेक्ट, और पॉइंट्स को तो याद कर ही सकते, इसके बाद ये आएगा, इसके बाद ये आएगा, अभी मैं अपनी जर्नी बताऊंगी, उसके बाद मैं ये बताऊंगी, तो पॉइंट्स भूलना आसान नहीं होगा। So, वो अगर याद करके फिर आपकी भाषा में कोई भी भाषा में बोल दीजिए, जैसे भी आप कंफर्टेबल है, एंड यूज द लैंग्वेज दैट यू आर कंफर्टेबल विद, जरूरी नहीं कि आप इंग्लिश ही बोलना है, इंग्लिश नहीं बोलना है। या मुझे याद है जब मैं अगेन कोई, मैं ये इंटरनेशनल ब्यूटी पैजेंट देख रही थी, सो दैट वाज इंटरनेशनल कॉन्टेस्ट, तो वहां पे वो लड़की फाइनल राउंड में उन्होंने बोला था जज को, उन्होंने चिट्ठी दी थी कि आई एम नॉट कंफर्टेबल विद इंग्लिश एज अ लैंग्वेज, तो मैं अपनी लैंग्वेज में बोलूंगी, आई थिंक वो इंडियन ही थी। तो पता है ऐसे लोगों को अप्रिशिएट इट्स ओके कि नहीं आती, आप अपनी भाषा में बोलिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप अंग्रेजी सीखेंगे ही नहीं, क्योंकि अगर हमें ये तो कॉन्टेस्ट की बात कर रही थी तो चलो ये हो गया, बट मिस इंडिया कॉन्टेस्ट में भी यू नो पीपल दे डू हैव टू आंसर इन इंग्लिश, और अगर आप कोई भी आज के जमाने में जॉब करते हैं, आप सेल्स में हैं, आप इधर उधर कोई भी जॉब, आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, यू हैव टू स्पीक इन इंग्लिश। सो और इंग्लिश सीखी जा सकती है, रॉकेट साइंस नहीं है, रॉकेट साइंस पता है क्या है, रॉकेट साइंस सिर्फ रॉकेट साइंस है, उसके अलावा कुछ रॉकेट साइंस नहीं है। अपने आप पे काम कीजिए, निशा ने भी किया है, मैंने भी किया है, हम लोग पहले से ऐसे नहीं थे, बिल्कुल वी वर नॉट लाइक दिस, जब हम पैदा हुए थे तो हम ऐसे बिल्कुल भी नहीं थे, हम भी घबराते थे, हम भी शर्माते थे, हमने भी प्रैक्टिस से अपनी नर्वसनेस को कंट्रोल किया है, इवन अब भी जब भी कभी ऐसा होता है कि कोई सेशन लेना होता है तो हमें भी घबराहट होती है कि हाँ, बट उसके लिए बहुत जरूरी है कि जो कंटेंट हम बोलने वाले हैं, जिस भी बारे में हम बात करने वाले हैं, उसकी पूरी नॉलेज आप रखिए, आप प्रैक्टिस करिए। अभी आप कोरोना की वजह से अगर बाहर नहीं जा पा रहे हैं तो आपके घर में फुल लेंथ मिरर होगा, उसके सामने खड़े होकर आप प्रैक्टिस करिए, खुद की बॉडी लैंग्वेज को देखिए, अपने फ्रेंड्स से आप वीडियो कॉल के थ्रू इंग्लिश में बात करिए, कैसे भी पॉसिबल है आप प्रैक्टिस करिए। और अगर मैं या श्रद्धा अभी किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं भी कर पाए हैं, सो डोंट वरी, जब ये सेशन ओवर हो जाएगा तो उसके बाद हम आपको आपका एक एक जो भी जिसने भी लिखा है मैं उसको जरूर रिवर्ट करूंगी, श्रद्धा भी कोशिश करेंगी बिल्कुल वो रिवर्ट करेंगी। और आई थिंक लाइव सेशन आने में भी डर लगता है, लोगों को पता है, पर मैं भी प्रैक्टिस कर रही हूँ। डेफिनेटली डेफिनेटली। ओके सो ओके शैल वी आई वांट टू नाउ अभी आई डोंट नो मेकिंग दिस फ्यूचर तैयारी हैज ड्रामा कोर्सेज राइट नाउ बॉर्न विद द नेम केली आई वी डोंट हैव ड्रामा कोर्सेज but we have other courses related to you know your personality and your career but that's a good idea ha huh? agar mujhe koi expert milta hai on drama courses I will try to get that person on board for future pay aur aapko kya kya seekhna hai na ye bhi message kariyega ha bilkul nisha will get in touch with you theek hai right chahte hain spoken bilkul, english bilkul. Ke liye, it's my promise it's going to be there very soon hum log abhi naye naye hain but jald aane wala hai yes right
ओके सो श्रद्धा, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? अभी बहुत अच्छा आई थिंक रहा, हमें 1 घंटा हो गया है ना शायद बात करते करते, टाइम को ऑलमोस्ट बिल्कुल पता नहीं चल रहा है, अंधेरा होने लग गया बाहर। ऑलमोस्ट 1 आवर बीच में वो इंटरनेट ये वो, अब उस यहाँ पे थोड़ा ठीक हो गया ना, उसके बाद में ब्लर नहीं हाँ आ रही। हाँ अभी उसके बाद क्लियर एकदम। हाँ ये इंटरनेट का और जगह का थोड़ा ध्यान रखना, और मैं थोड़ी डार्क जगह बैठी हूँ, बट दैट्स ओके। बट बहुत अच्छा रहा निशा, थैंक यू फॉर मेकिंग मी सो कंफर्टेबल, एंड थैंक यू यू हैव फॉर बीन मेकिंग डूइंग इट आज ऑल्सो। कंफर्टेबल। मैंने मैंने जैसे आपको बताया गाइस, मुझे नहीं पता था कि मतलब आप इतने मॉडेस्ट हो, आप इतने हम्बल हो। एवरीवन हुम आई एम मीटिंग आई एम टेलिंग अबाउट यू कि मतलब मैंने आपसे बात की मुझे